साले कुत्तों की जिंदगी। ये तो बोखला गया ना बाबा। ये खेलेंगे पबजी। क्या माइला ये तो सब गुंडा लोग हैं, भाग रहे। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। हे बाबा, एक और झकास चीज दिखाओ क्या? हाँ? ये इधर यार मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा, देखिए ना। चोर के घर में चोरी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। हराम का खा खा कर और शराब पी पी कर गैंडा बन गया है तू। I got you, homie. Yeah!